من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد يا أيها الذين آمنوا جاهدوا الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين فتح باب نبوت پہ بے حد درود فتح باب نبوت پہ بے حد درود ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام ان کے مولا کے ان پر کروڑوں درود ان کے ہر وقت و حالت پہ لاکھوں سلام معزز سامعین محترم اسٹیج پر جلوہ گر تحریک لبیک پاکستان کے مرکزی عہدیداران علماء کرام مشائخ عظام اور ہم سب حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام آج ہم حافظ زین شہید کے ختم چہلم پر جمع ہوئے ہیں اور اس اجتماع کا مقصد دو حرفی ہے وہ یہ ہے کہ کائنات کا کوئی بھی ذلیل یہ سمجھتا ہو کہ شاید کوئی دو انچ کی گولی چلا کر کوئی ڈرا کر کوئی دھمکا کر تاجدار ختم نبوت کے نعرے کو روک سکتا ہے تو ہم یہ بتانے کے لیے آئے ہیں کہ چلاؤ گولیاں یہ سینے حاضر ہے یہ نعرہ لگ رہا ہے نعرہ تاجدار اور ہم یہ بتانے کے لیے آئے ہیں کہ یہ وہ جذبہ نہیں جو گولیوں سے روکا جا سکے یہ وہ جذبہ نہیں جو خوف پھیلا کر روکا جا سکے یہ وہ جذبہ ہے جو یمامہ میں بھی جا کر نہیں رکتا اور یہ وہ جذبہ ہے جو اسود انسی کو کاٹ کر بھی نہیں رکتا اور یہ وہ جذبہ ہے جو مسلمہ قذاب کو کاٹ کر بھی نہیں رکتا اور یہ وہ جذبہ ہے جو گورنر وقت کو 27 پار کر کے بھی نہیں رکتا اور یہ وہ جذبہ ہے جو غازی المدین انارکلی کے بازار میں چھری دھو کر بھی روکنے نہیں دیتا اور یہ وہ جذبہ ہے جو کبھی کسی حالت میں رک نہیں سکتا وہ تانا دے رہے ہیں جو کہ جناب یہ فلاں برادری کا بچہ یہ ہمارے ساتھ اور یہ لوگ کیا کر رہے ہیں میں ان کو صرف ایک پیغام دینا چاہتا ہوں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں وہ پیغام یہ ہے کہ تم کہتے ہو کہ یہ کیا کر لے گا ہم سب جتنے علماء پیر حافظ قاری عوام سارے بیٹھے ہیں تم کہتے ہو اس برادری اور وہ چھوٹی برادری کا شخص جس وقت
हाफिज जैन ने अपने दिल से दुनिया का खौफ निकाल कर हर खौफ और जुल्म का तसव्वुर निकाल कर ताजदारे खत्म नबूवत का नारा लगाया ना, उस लम्हे पर हम सबकी जाने कुर्बान है। ऐसे हसीन वक्त के लिए तो हम जीते फिरते हैं, ऐसे हसीन लम्हों के लिए तो हम जिंदगियां लिए फिरते हैं, और ऐसे वक्त का इंतजार तो हमें जिंदगी भर है कि ऐसे हाथ उठे हुए हो और तवज्जो तैबा की तरफ हो और कोई आके घुसे हमारे सीने में और फवारेदार खून निकले और हजरत अब्दुल्ला बिन जाश की सुन्नत अदा हो जाए। हम जिंदगी लिए इसलिए फिरते हैं, कोई ये समझता है कि इन्हें ये खौफ दिलाकर, इन्हें ये डराकर, धमकाकर एक जैन शहीद नहीं करूं तेरे नाम पे जा कुर्बान। सारे हम इसी मकसद के लिए जीते फिरते हैं। बाकी ये जनाब ये सारी बातें करना और ये दाएं बाएं, ये तो हमारे उल्टे हाथ का खेल है। हमारी जिंदगियों का मकसद है ये कि हम इस जिंदगी को हुजूर के नाम पर कुर्बान कर दें और इस जिंदगियों को जो पीछे रह गए ना, बस इतनी सी बात है कि वो पिछली सफों में रहे, बस दो अच्छी बात है वो अगली सफों में ना घुसे। उन्हें मतलब नहीं पता, उन्हें माना नहीं पता कि ये मसला है कितना नाजुक, ये मसला है कितना हसास। अगर उन्हें नहीं पता तो वो हमारे पास आकर बैठकर सीखें पहले, फिर हमें उन्हें बताएंगे। जिन्होंने घूमने वाली कुर्सियों पर और सारी जिंदगी हाथ चुमाए हो ना, उन्हें खत्म नबूवत का मसला भी पूरी तरह समझ नहीं आया। और रही ईमान की बात, तो शाह साहब ने बात की ईमान की। अगर ईमान लाने पर तुम कहते हो एक मिर्जाई एक मुसलमान को गोली पड़े और कलमा पढ़ ले, इसके लिए भी हम हाजिर हैं। लाओ गोलियां, पढ़ते चलो कलमा और हमारे सीने हाजिर हैं। करो ईमान कबूल, हम यही समझेंगे कि हम अपनी जान देकर तुम्हें हुजूर के दामन से वाबस्ता कर गए। और ये जान रखी है, हम तो आज भी कहते हैं छोड़ो सबको, हमें गोली मारो, जो तुम्हारा दिल करता है मारो, आओ हुजूर के दामन से वाबस्ता हो जाओ, आओ हुजूर के दामन से वाबस्ता हो जाओ। और हम एक बात बड़ी खुली और वाज़े बताना चाहते हैं, शायद कि तुम किसी गलत फहमी का शिकार हो, तुम्हें एजेंसियां गलत रिपोर्ट देती हैं। मैंने सुना है कि यहां कोई शुरलियां पटाखे रिपोर्ट देने वाले हैं। मैं उनको आज कहकर जा रहा हूं कि मर एक दिन जाना है, मर एक दिन जाना है, तय्यन है वक्त का। अगर तुम्हारी सारी जिंदगी में इतने लोग फातिहा के लिए आ जाएं, हमें आके पकड़ लेना। अगर इतने लोग जनाजा तो बड़ी दूर बात है, पहले दिन से गिनने शुरू करना और आखिरी दिन तक रहती दुनिया तक अगर तुम्हारी फातिहा के लिए भी इतने लोग आ जाए ना, तो हमें आके पकड़ लेना। बाबा जी फरमाते सन जनाजे बड़े इंज नहीं होंगे, जनाजे बड़े करने वास्ते हुजूर की गुलामी करनी पैंदी। अच्छा तुहानू सारी जिंदगी कभी मौका नहीं मिलिया, कोई गल नहीं, कभी नहीं मिलिया, हुण खालिसतन हुजूर दी खत्मे नबूवत दा केस तुहाडे कोल आया, कलमा तुसां वी पढ़िया, असी की समझिए कि हराम तुहाडी रगा विच इतना रच बस गया कि तुहानू अपने बेगाने दी तमीज खत्म हो गई। सानू हक लैण वास्ते अदल उत्ते फैसला कराण वास्ते इतना जोर लाना पै रहा, की तुहाडी मावां ने तुहानू सच के यार सुल्ला दी लोरी नहीं दित्ती? जड़ी मौलवी साहब आके तुहाड़े सज्जे दे खब्बे कान विच अजान दे के गए सन, भूल गए हो हुजूर दा हक, भूल गए हो। अगर भूल गए हो तो याद रखना वो हक लैण वास्ते असी हर वक्त मैदान विच हाजिर हां, और सानू हक बड़े चंगे तरीके नाल लैणा आंदा और बड़े तरतबे नाल लैणा आंदा। फिर तुहाड़े वड्डे छोटे हथे गोडे ते हाथ रख के कह रहे हुंदे ने कि शादी जान दिओ, हाफिज साहब जान दिओ, सारियां गल्लां छड्डो, हुण असीं तुहाड़ियां गल्लां मनन वास्ते तैयार हां। असीं तुहानूं पढ़े एहतराम दे नाल और बड़े नब्बे तुलबे अल्फाज दे अंदर कह रहे हां कि इंसान दे बच्चे बनो, वरना बाबा जी आला जलाल भी साढ़े कोल मौजूद है, जमाल भी साढ़े कोल मौजूद है, अल्फाज भी साढ़े कोल मौजूद हैं, ते तरीकाकार भी मौजूद है, इन करके हैं।
और मुजाहिदीन ने खत्म नबूवत हजरत जनाब सैयदना सिद्दीक अकबर तो लेके हाफिज जैन शहीद तक पूरी तारीख बड़ी पई। हुजूर दी खत्म नबूवत दे उत्ते कदी भी गल एंड सिर झुका के नहीं हुई, सिर चुप की हुई। और सिर रिया सलामत या नहीं इस दे नाल गर्ज नहीं, मालकां दी खत्म नबूवत दा ताज उस तरह चमकदा रहा और एक कयामत तक चमकदा रहेगा। और एक गल घटनी नहीं, एक गल बदनी, बिल्कुल एक गल बदनी और एक बात चुकी, एक गल बात चुकी। असि तुहानू कहने आ कि उस वक्त तो पहले पहले कि एक गल दे नाल ए हाथ भी तुहाडे गिरबान तक आ जान, उस तो पहले पहले अपनी सफा दुरुस्त कर लो, उस तो पहले पहले अपने दिमाग के अंदर तुहाडे कोई गंद है तो उस नू साफ कर लवो, वरना उत्तों लैके थले तक ए ना होए तुहाडे हाथ बन्ने होन ते फिर तुहाडे कोल नारा लवाया जावे ताजदारे खत्मे नबूवत। और अज वह कह रहे सन अखबार की शासूसी लगी हुई सी कि जनाब IMF हमसे राजी नहीं है, लिहाजा महंगाई और करनी पड़ेगी। मैं क्या IMF या कुफर तुहाडे को धी लैके भी राजी नहीं होया, तुहाडे को कश्मीर कट के भी राजी नहीं होया, कीमतां महंगाई आसमान दे नाल गल्लां करा के भी और राजी नहीं होया। बाबा जी तुहानू दस के गए इन्हां कदी राजी होना ही नहीं, कुरान दी नस तो साबित है। अगर इन्हें राजी करना जे तो आज वापस आ जाओ, क्योंकि मेरे हाथ में था जब तक मेरे मुस्तफा का दामन, मेरे पांव चूमती थी यही गर्दश जमाना। अगर तुसा राजी करना तो आज आ जाओ, ये राजी ना हो तुहाडे पिछे आज हाथ बांध के फिरते फिर करके कि साड़ी जान छोड़ो किसी तरीके नाल। असा अपनी अखां नाल नहीं देखे अफगानिस्तान मिंता करते फिरते सन साढ़े मुजाकरात करा दो, ओ छोड़ो यार दूर की गल, जड़े अपने नहीं सन मिलते वो कभी किसी पीर को जाते सन कद किसी आस्थाने को समझाओ जी साड़ी गल कराओ इन्होंने नाल गल है कि हाथ उत्ते खलोण की गल है। आ जाओ अज भी हजूर के दामन नाल वाबस्ता हो जाओ, अज भी तुहाडे कोल मौका, ओ राजी ओ कदी भी राजी नहीं होणगे। बाबा जी फरमांदे सन चेशनिया दे मुसलमानां ने उन्हां नूं राजी करन वास्ते आखरी हद तक गए, लेकिन उन्हां ने आखर ते तमाम बेहयाई दियां हदां उबूर करन तो बाद जी क्या कलमा पढ़दे हो, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़दे हो, तुहाडी साडी दोस्ती नहीं हो सकदी। अज भी तुहाडे कोल मौका, जदों तक तुसीं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह पढ़दे हो तुहाडे तो कोई काफिर राजी नहीं हो सकता, तुहाडे तो कोई मुनाफिक राजी नहीं हो सकता। वो कभी इधर की गल करेगा, कभी इधर की गल करेगा, वो तुहानू माशी तरीके नाल फसाएगा, कभी जनाब कहेगा खत्मे नबूवत दा कानून खत्म कर दो, अकलियत ना जुलम हो रहे, कभी वो कहेगा नामो से रिसालत दा कानून खत्म कर दो इसका गलत इस्तेमाल हो रहा, कभी वो कहेगा पेट्रोल की कीमत ना आसमान तक पहुंचा दो, साडा उधार वापस करोगे किस तरह, और जनाब सानू सूद देंदे रहो, सानू राजी करते रहो, वाशिंगटन के दौरे करते रहो, न्यूयॉर्क के दौरे करते रहो, जनाब उथे फिरते टुरते रहो और साधु राजी रखो। अगर आज भी तुसी अपने तमाम सारिया निस्बत और ताल्लुकात छोड़कर हुजूर ना ताल्लुक बना लवो तो इन्हों की की मजाल है, ये तुहानू खुद दावत देने आने फिरेंगे। हजरत एक दौरा हमारे मरकज का भी कर लें, एक दौरा हमारे मुल्क का भी कर लें, हम आपसे अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। याद रखना हम में तारीख पड़ी है, दुनिया में अगर कहीं भी ताल्लुकात की मजबूती आई है तो वो आंख में आंख डालकर बात करने के बाद आती है, वरना वरना क्या होता है। बाबा जी फरमाते थे देखी जो हिस्ट्री मैंने तो फिर कामिल यकीन आया, जिसे मरना नहीं आया उसे जीना नहीं आया। आज भी मौका है, भूख से भी तुमने मर जाना है, फाकों से भी तुमने मर जाना है, अपनी कौम को और जनाब जिल्लत और रसवाई से भी मरवा देना है। आज भी अपनी कौम को इसका किबला दुरुस्त करके तैबा की तरफ कर दो और इसे उस जानेब खड़ा कर दो जिस जानेब हजरत जनाब सैयदना सिद्दीक अकबर से लेकर औरंगजेब आलमगीर ने इस उम्मत को खड़ा किया। आज भी वो सारी चीजें वो सारी ताकतें तुम्हारे कदमों में आ सकती हैं, लेकिन यकीन पैदा करेगा, यकीन पैदा करो।
क्या बेयकीनी। बाबा जी फरमाते सन ओए गुलामी जड़ी ना वह कुत्ते नालों भी बैड़ी, ते बेयकीनी गुलामी नालों भी बैड़ी। जे तुसी जिंदगी जी रहे हो ये गुलामी नालों भी बैड़ी। लोग कह रहे ना ना ये बेयकीनी दी जिंदगी, इन्हां नूं अल्लाह रसूल ते तवक्कुल ही कोई नहीं, भरोसा ही कोई नहीं। अज भी आ जाओ अल्लाह और उसके रसूल के दामन नाल वाबस्ता हो जाओ, अज भी आ जाओ अल्लाह और उसके रसूल के दामन उते दर उते आ जाओ, ये सारिया दुनिया दी मुश्किल आसान हो जाएंगी। और ये सोच जैसिया लानता पाल के और ये मिर्जाइया नू बड़े बड़े ओहदे दे के तुसी की समझ लो ये मुल्क मुआशी तौर पर मजबूत रहेगा। ये मुल्क सिक्योरिटी रिस्क है ही ऐसी, मुआशी रिस्क भी होएगा। और जब तक ये अल्लाह और उसके रसूल दे इतने बड़े गद्दार और ये जनाब अल्लाह और उसके रसूल दे इतने बड़े दुश्मन, ये जब तक इस मुल्क के अहदों पे कलीदी अहदों पे बराजमान रहेंगे, इस मुल्क की कभी भी इस्तेकाम नहीं आ सकता, ना मुआशी आ सकता, ना सिक्योरिटी आ सकता। ये मुल्क अदम इस्तेकाम का हमेशा हमेशा शिकार रहेगा जब तक इस मुल्क के अंदर दो लानता नहीं खत्म की दी जाएंगी। एक ए के इना सारे खंजीरा नू वड़े वड़े ओदिया तो ला के बेकार नहीं किया जाता, और दूसरी है कि सूद में जदों तक इस मुल्क में तो खत्म नहीं किया जाता। दोवें तरीके नाल वो कहते हमसे राजी नहीं हो रहा। मैं क्या कभी जाके कुछ तो सही किसी बंदे को कि साढ़े ना रब राजी है, साढ़े ना उसका रसूल राजी है, साढ़े नाल रूहानी ताकत राजी है, जिन्हें की वजह नाल उम्मत मुस्लिमा का निजाम चलता, वो सारे तोड़े को नाराज हैं। इस वास्ते कि जदो भी दीन का मौका आया तुसी दीन नाल गद्दारी की थी, जदो हुजूर दी नामूस का मौका आया एक बंदा गल कर रहा असेंबली खड़ा होके कि जुम्मे तो बाद जनाब यौमे इश्क रसूल या एहतजाज मनाया जाए या एहतजाज किया जाए, ये दो कि उस मुल्क का वजीर आजम मुंह छुपा के नस के जा रहा। मैं क्या नस गई, वो नस गई जिन्होंने कहते सन इश्के रसूल नसी जाता ही, और झल्या इश्के रसूल इन्हें नहीं आ जाता। बाबा जी फरमाते सन इश्के रसूल वास्ते तलब जर्रा इश्के नबी अजहक तलब, सोजे सिद्दीको अली अजहक तलब। इश्के रसूल चौदहवीं सदी दे टचना इश्के रसूल नहीं आता। इश्क रसूल अगर मंगना ही तो उसका तरीका बाबा जी दस के कहन सोज अली आला मंगी और सोजे सिद्दीको अली अजहक तलब। जड़ा सोज है ना वो जड़े तरीका कार है, वो जड़ा जनाब इश्क करन इजहार करन का तरीका, वो हजरत जनाब सैयदना सिद्दीक अकबर ते मौला कायनात आला मंगी। और मंगी किस तरह, आज जनाब बोर्ड लग जावे ओ जी हम सरकारी तौर पर कैसे लिखवा सकते हैं अन खातमुन नबीयीन ला नबी बादी या मा कान मुहम्मद नबा हद मिन रिजालकुम, ये आयत मुबारक किस तरह लिखवा सकते हैं। मैं कहा अगर कोई जनाब सैयदना अली मुर्तजा का गुलाम होवे तो वो दसे किस तरह लिखवा सकते हैं। सुलह हुदैबिया के मौके पे उरवा बिन मसूद ने सामने किया, उन्हें कहा या रसूल अल्लाह ए जड़ा लिखा ना मुआहिदा में मोहम्मद रसूलुल्लाह, इसको मिटा के मोहम्मद बिन अब्दुल्ला करो, ता असी अगर मोहम्मद बिन मोहम्मद रसूलुल्लाह तो आनू मान लीए तो फिर तोड़ा साड़ा झगड़ा की है। मेरे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हो या अली, अली जरा मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखा गया ना इसको मिटा दे। अगे हजरत मौला कायनात ने की फरमाया, फरमाया नाम हुक आबादा या रसूलुल्लाह भावे तोड़ा हुक्म है लेकिन अली तोड़ा लिखा हुआ नाम नहीं मिटा सकता। अगर कोई जनाबे सैयदना अली उल मुर्तजा का गुलाम होवे तो मैं ये दसो खत्मे नबूवत का बोर्ड लगन वास्ते इस मुल्क किसी एहतजाज की जरूरत होवे, इस मुल्क किसी ताकत की जरूरत होवे, लेकिन कोई भी नहीं, कोई भी नहीं। और सारे रंगीले सानू टकरे, सारे जनाब खान पीन आले टकरे, और जनाब बिकार मारन आले टकरे, और जनाब अयाशियां करन आले टकरे। आज भी मौका सारे दामन छुड़ा के हुजूर के दामन नाल वाबस्ता हो जाओ, वरना अली जैन शहीद की तरह ये तो गल पक्की है कि यह मुल्क साडा, असी बड़े बड़े मौकों के उत्ते बड़े तहमुल के नाल हर चीज़ को अगे लैके चल रहे हैं। अगर ये गोली जैन शहीद के जिसम से घुस सकती तो उसके कातलों के जिसम में भी घुस सकती है, इसको रोक कोई नहीं सकता। इस वास्ते असी ये समझते हैं मुल्क साडा, इस मुल्क दे आईन नू बनाने वास्ते साडे वड्डियां ने किरदार अदा किया, इस मुल्क नू जनाब हिंदुस्तान को आजाद करने वास्ते साडे वड्डियां ने किरदार अदा किया। असी एतमाद करदे होया अपने मुल्क दे कानून दे हवाले किया, अगर वो कानून तुसी नहीं मनदे ते साडे कोल अपना कानून भी है जिस दे नाल फिर तुहाडियां लत्तां कंबदियां रहन करके, और वो साडे कोल कानून मौजूद है
और मैं पहले दस चुका कि दुश्मनी और धरा कुटना मुसलमानों तो बाद किसी को आंदा ही नहीं। मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पे फरमाया सी, फरमाया जे कुरैश मेरे हाथ आ गए तो मैं इन्होंने जनाब खूब इन्हों की दुर्गत बनावांगा। और मफहूम है वे ते जदों हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतह मक्का वास्ते गए ना तो हुजूर ने आम माफी का ऐलान कर दिता। हजरत खालिद बिन वलीद जिस तरफ दाखिल होए उधरों मुशरिकीन ने कोई अगो उन्होंने नौजवानों ने कोई लड़ाई की तो उधरों तलवारा चमक दिया नजर आई हैं तो मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को दौड़ाया, फरमाया जाके खालिद को कहो कि हाथ मठा कर दे, हल्का कर दे, हाथ हल्का कर दे। जदों वो सहाबी जा रहा ना रस्ते च उन्होंने एक फरिश्ता मिलया, वो फरिश्ता मिलया, वो गल तुहानू बाद च सुनांदा, फरिश्ता मिल गया हजरत खालिद बिन वलीद को जाके उन्होंने क्या हुजूर फरमा रहे हैं कि तलवार तेज कर दो। हजरत खालिद बिन वलीद ने बड़े बंदे बढ़ के रख देते, जदों हुजूर का सामना होया हुजूर ने फरमाया खालिद मैं भी तेनों पैगाम भिजवाया सी कि तलवार मठा कर दे, आस्ता कर दे। उन्हें कहा या रसूल अल्लाह मेरे को पैगाम पहुंचा कि तलवार तेज कर दे। हुजूर ने उन्हें सहाबी को बुला लिया, उन्हें पूछा तुहानू मैं क्या के भेजा सी कि खालिद नु कहो तलवार आस्ता कर दे, ए तुसी की क्या। उन्हें कहा या रसूल अल्लाह मैं जा रहा सी रस्ते च मैनू फरिश्ता मिलिया जिस दा सिरा आसमान दे नाल लग रहा सी, उस दीआं ज़ुल्फां जनाब इत्थे गिड्डियां तक पै रही सन। उन्हें मैनू क्या जाके कहना के खालिद नु तलवार तेज कर दे। हुजूर ने इस तरह आसमान की तरफ निगाह बुलंद की थी, फरमाया एक मौके ते मैं क्या सी कि अगर मुशरिकीन मेरे काबू च आ गए तो मैं इन्हें तुम जनाब इन्हों का रगड़ा कर देंगा। आज अल्लाह ने वो गल पूरी कर दी थी। याद रखना कि सानू सारिया गल और सारिया चीजा आंदिया, जे गोली 2 इंच की उन्होंने साढ़े शहीद के जिसम से घुस सकती तो कातला घुसाना कोई मसला नहीं, कोई गल ही कोई नहीं है कि तरीकाकार। लेकिन असं यह समझते हैं कि इस कानून के हवाले किया कानून आए कानून के तरीके में बंदे के पुत्र बन के काम करा, वरना यह ना हो कि सिनिया ना सुखियां भी रगड़िया जा और सुखिया ना सिनिया भी रगड़े जा। अल्लाह ताला सानू शहादा के वारसा नाल बिल्कुल खलूस के नाल खड़े होने की तौफीक अता फरमाए और हर किस्म के लालच तो दूर होके हुजूर दी खत्मे नबूवत दा परचम बुलंद करने की तौफीक अता फरमाए।